जनाबे वाला मेरे साथ इस वक्त मौजूद है नौमान अहमद सिद्दीकी। नौमान साहब, क्या फरमाएंगे आप इस वक्त हॉक्सबे में, आपको क्या एंजॉयमेंट फील हो रही है? बहुत मज़ा आ रहा है माशाल्लाह से, और जो है आपके साथ आके सीगल की टीम के साथ आके क्या कहने, बहुत ज़्यादा एंजॉय हो रहा है। क्या कहने। अच्छा मिस्टर फाइक हसन, आप अपने जरा कमेंट्स शेयर करें हमारे साथ कि आपको हॉक्सबे में क्या फील हो रहा है? गार्डन सा लग रही है। क्या कहने है फाइक भाई, ज़्यादा serious लग रहा है। क्या कहने हैं फाइक भाई, सब पूरा ही पूरा। क्या कहने। अच्छा अब्दुल माजिद भाई, दी असिस्टेंट मैनेजर FCL डिपार्टमेंट ओवरसीज सीगल, सर क्या कहना चाहेंगे? बिल्कुल बेहतरीन मौसम के साथ, बेहतरीन टीम के साथ हम लोग इसको हॉक्सबे पे एंजॉय कर रहे हैं और बहुत ही मज़ा आ रहा है। और थैंक यू मिस्टर वरात। मिस्टर वरात, इंडिया सेक्टर देखते हैं, ताइवान देखते हैं, दुबई देखते हैं, सर बताएं कैसा फील कर रहे हैं अभी इस वक्त हॉक्सबे में आके? नेहा जोशी को तो याद नहीं कर रहे हॉक्सबे में? नहीं, अभी तो नया जोशी को नहीं, अभी मैं समुंदर और यहाँ के वेदर से एंजॉय कर रहा हूँ, क्योंकि आज का जो है ना वेदर बहुत अच्छा है इस वक्त हॉक्सबे में। मिस्टर हाफिज जुबैर, सबसे पहले तो आपको अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर कैसे हैं आप? सर, अल्हम्दुलिल्लाह। सर कैसा फील कर रहे हैं हॉक्सबे में आकर? फील हो रहा है, बहुत अच्छा मौसम है, फैमिलीज आई हुई है, पूरा सीगल आया हुआ है, सीगल ने फुल सपोर्ट किया, जावेद भाई के साथ बहुत मज़ा आ रहा है यहाँ। क्या कहने, थैंक यू भाई। अच्छा एक स्पेशल थैंक्स हो जाए हायर मैनेजमेंट को सीगल की, मिस हिना खुर्रम, और इसके अलावा इनके अलावा जो है रिजवान भाई, वकार भाई, बिल्कुल ही थैंकफुल है हम उनके लिए कि हमारे लिए इतनी बेस्ट जो है चॉइस की, और हमने क्या कहने। एंजॉय किया, और बिल्कुल हमारी टीम बहुत ही खुश है इससे, और इंशाल्लाह अच्छा इनिशिएटिव है, बहुत मज़ा आ रहा है। बहुत ज़बरदस्त, और दुआ करें इंशाल्लाह इसी तरह हम लोग जुड़े रहें, और नेक्स्ट ईयर फिर इंशाल्लाह किसी और स्पेशल थैंक्स टू मिस्टर शाहनवाज बिन अब्दुल कादिर एंड मैडम अफशीन। थैंक यू एंड गुड बाय, अल्लाह हाफिज।